एक दफा का जिक्र है, एक छोटी सी गली में बहुत क्यूट और शरारती बिल्ली रहती थी। वो हर वक्त किसी न किसी शरारत में लगी रहती थी। एक दिन बिल्ली को एक छोटा सा रोबोट मिलता है जिसका नाम था टोटो, जो फ्यूचर से आया होता है। टोटो हर काम ऑटोमेटेड करता है। बिल्ली के लिए दूध बना के लाना, चूहे घर से ढूंढकर बाहर भगाना और बिल्ली के लिए टीवी ऑन करना। लेकिन एक दिन टोटो खराब हो जाता है और सब कुछ उल्टा सीधा करने लगता है। दूध की जगह वो बिल्ली को मिर्च वाला पानी बना के दे देता है और चूहों की जगह प्लास्टिक के टॉयज उठाता है। चालाक बिल्ली को अब अपने दिमाग का इस्तेमाल करना पड़ता है ताकि वो टोटो को सही कर सके। टोटो को सही करने के लिए बिल्ली को आप लोगों की हेल्प चाहिए है। उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना होगा। चालाक बिल्ली टोटो को खोलती है और उसे रिपेयर करती है। आखिर टोटो आप लोगों की हेल्प से ठीक हो जाता है और कैट के लिए एक मजेदार सा दूध बना के लाता है। आखिर इसी खुशी में दोनों बहुत मस्ती करते हैं।